हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। बहुत दिन बाद अभी मैंने ब्लॉग किया है। अभी हम तेलमरा पर जा रहे हैं मोबाइल रिपेयरिंग करने के लिए, तो दिखाते हैं आप लोग को। और मेरे बाइक में फुल फ्यूल भी नहीं है। दुकान में फ्यूल फिल अप करना होगा 1/2 लीटर। तो गाइस, यहाँ पर भी रोड इतना ख़राब है, तो मिलते हैं डायरेक्ट टू बाज़ार पर। यहाँ पर ब्लॉग नहीं करेंगे, डायरेक्ट मिलते हैं बाज़ार पर। वहाँ पर फिर से मिलते हैं आप लोग को मोटो व्लॉगिंग पर। तो गाइस, आप लोग तब तक देख। तो गाइस, फाइनली हम टू बाज़ार में पहुँचने वाले हैं। बहुत स्ट्रगल किया, पेट्रोल भी नहीं है, तो दूसरे लोग को हम उनको बोल के पेट्रोल हमारे लिए लेके आओ, ऐसे बोल के हम पेट्रोल फिलअप करें। बहुत मुश्किल है। बाइक है लेकिन पेट्रोल नहीं है तो अच्छा नहीं होता है ना, तो इसलिए बहुत मुश्किल हो गया। आज तो बहुत ही स्ट्रगल करना पड़ा। गाइस, अभी हम तो बाज़ार में पहुंच गए, देख सकते हैं। तो गाइस, बने रहे ब्लॉग पर। रास्ता में सीन क्या होते हैं देखते हैं, लेकिन इतना लंबा वीडियो नहीं बनाएंगे। तो और गाइस, आप लोग कमेंट भी नहीं करते कैसे वाला वीडियो लेके आओ। बहुत दिन बाद मैंने अभी ब्लॉग फिर से स्टार्ट किया है, तो आप लोग को रिक्वेस्ट करता हूँ कैसे वाला वीडियो लेके आऊँ और कैसे वाला ब्लॉग। इसलिए आप लोग को कमेंट बॉक्स पर लिखना कैसे वाला वीडियो लेके आ रहा। तो गाइस, इतना वीडियो लंबा नहीं करेंगे, डायरेक्ट मिलते हैं टू बाज़ार पर। मतलब टू बाज़ार नहीं, तेलमरा मोबाइल रिपेयरिंग के लिए हम जा रहे थे, तो डायरेक्ट मिलते हैं शॉप पर। तो गाइस, मिलते हैं उधर डायरेक्ट तेलमरा पर, शॉप पर। तो गाइस, उधर में दुकान में पहुंच गए, वहाँ वीडियो नहीं ले पाया, तो देखते रहे वहाँ पर सब है। तो गाइस, फिर से अभी हम गांव की तरफ जा रहे हैं मोबाइल रिपेयरिंग करने के बाद। तो मैं लास्ट में वीडियो डाल दूंगा वो मोबाइल रिपेयरिंग फ़ोटो। उधर इतना वीडियो नहीं ले पाया, सिर्फ दुकान का वो शॉप है ना, सिर्फ उधर पर वीडियो ले पाया। तो लास्ट में मैं दिखाऊंगा। तो गाइस, अभी हम पेट्रोल फिलअप करने के बाद अभी हम जा रहे हैं। जस्ट नाउ वी केम फ्रॉम पेट्रोल, आफ्टर वी fill up the petrol we came, so now we are moving ahead to village, so you can check the vlog, you can check the video. We are moving ahead.
And guys, please comment it what type of video shall I vlog, shall I do it. So guys, you comment it. If you comment only, I will able to do video, and means I will able to bring the content. Means what type of video do you like to see it. So it's boring now that to see again and again same video. Yes, I don't get any comments, so I have to just, if I go here and there, I used to do blog, now again day after tomorrow or tomorrow, and I will go my rain, and again I will bring the video going to rain, and some news, not news, I will go this and that, I will show you in the vlog. So guys, I will not make long much video. Let's stop here and let's meet direct on the Tuidu. Direct, let's meet on Tuidu market. So guys, फाइनली हम तुइतु बाजार में पहुंच गए। टिफिन करने के बाद अभी फिर से हम गांव की तरफ जा रहे हैं, तो डायरेक्ट घर में। तो गाइस, फाइनली हम गांव में पहुंच गए। अभी हम गांव की तरफ जा रहे हैं। अभी मेरा भैया बाइक चला रहे हैं, मैं वीडियो कर रहा हूँ, व्लॉगिंग कर रहा हूँ। तो गाइस, इतना लंबा वीडियो नहीं बनाएंगे, तो यहाँ पर वीडियो एंड करते हैं गाइस। आप लोग पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें, और मिलते हैं डायरेक्ट नेक्स्ट ब्लॉग पर। तब तक गाइस आप लोग कमेंट भी करो कैसा वाला वीडियो लेकर आओ। अच्छा वाला आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं भी कुछ अच्छा वाला वीडियो लेकर आऊँगा। तो गाइस, लास्ट में फोटो देखना फाइनल लुक। तो मिलते हैं अगला ब्लॉग पर।